तो फ्रेंड्स, मेरा सोशल इकोलॉजी एंड एंटरटेनमेंट चैनल के अंदर कंप्यूटर हार्डवेयर की सीरीज चल रही है। तो मैंने पिछले वीडियो में बहुत कुछ समझा दिया था। तो जैसे कि मैंने यहाँ पर पोर्ट्स के बारे में आपको मैं समझाया था। ओके, तो यहाँ पर मदरबोर्ड के अंदर पोर्ट्स क्या होता है। तो अभी तो मैं जो पोर्ट पढ़ने जा रहा हूँ यहाँ पर कम्प्लीटली सीरियल पोर्ट है। तो ये यहाँ पर सीरियल पोर्ट के अंदर मेरी DTC पिछले वीडियो में समझा दिया था। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है, पढ़िए और आपको पता चलेगा DTNDC क्या होता है। प्लस मैंने आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ जेंडर के बारे में। ओके, तो जेंडर क्या होता है और क्यों यूज़ होता है, इसको किस तरह से मतलब कि इसको जेंडर नेम देकर क्यों कंप्यूटर के हार्डवेयर के अंदर समझा जाता है। तो चलो हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि यूट्यूब पर मैंने कुछ और नए चेंजेस किए यहाँ पर मेरे चैनल के ऊपर। तो यहाँ पर आपको यहाँ आना है और यूट्यूब ओपन कर लेना है, या तो फिर आपके पास मोबाइल हो तो मोबाइल की एप्लीकेशन ओपन कर लेनी है। और फिर यहाँ पर लिखना है कंप्यूटर नॉलेज एंड ट्रेनर। तो ये जो एक मेरा नाम चेंज कर दिया है मेरे चैनल का, क्योंकि ये आपको बहुत ही अच्छी तरह से समझ में आए। तो पहले यहाँ पर देख सकते हो कि जैसे मैं ये एंटर करता हूँ नेम, तो मेरे सामने एक ये जो देख सकते हो कि सामने ये मेरा लोगो है चैनल का। तो जो पुराने मेरे वीडियोस है उसके लिए भी मैंने यहाँ पर जो है नेम पुराना रखा हुआ है, लेकिन अभी ये मैं पुराना नेम हटाकर देख सकते हो कि पुराने जो मेरे वीडियो से या तो फिर आप कन्फ्यूज ना हो, इसलिए यही मैंने रखा है। लेकिन आपको सर्च करना है इसी तरह से कि तो ये एंटर करने के बाद आपको यहाँ पर अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए, और सब्सक्राइब करने के बाद आपको बेल आइकन पर क्लिक करना है, जिससे जो भी मैं नई वीडियो अपलोड करूँगा आपको पता चल जाए कि किस टॉपिक पर है। और यहाँ पर प्लेलिस्ट पर जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको बहुत सारी प्लेलिस्ट के अंदर आपको मिलेगी। ओके, बहुत सारे अलग तरह की कोर्सेज मिलेंगे। प्लस यहाँ पर आप देख सकते हो कि बेसिक नॉलेज के लिए भी आपको मिलेगी। यहाँ पर आप देख सकते हो कि बेसिक कंप्यूटर्स के लिए तो मेन जो चीज़ें हैं यहाँ पर देख सकते हो कि कुछ मैंने पहले आपको विंडोज 7 का बेसिक आपको प्लेलिस्ट ओपन करना होगा, लेकिन मैं यहाँ पर आपको बेसिक कंप्यूटर्स के ऊपर क्लिक करके बताता हूँ। तो ये जो है यहाँ पर थोड़ी सी जानकारी बताएगी किस तरह से ड्राइवर को इंस्टॉल करना है विंडोज 7 के अंदर, कौन कौन से फीचर्स है। जो नए कंप्यूटर को सीखना चाहते हैं या फिर उनको पता ही नहीं है कि क्या है यहाँ पर इन कंप्यूटर के अंदर, कंप्यूटर के सिस्टम के अंदर 7 विंडोज है, 8 विंडो 8.1 विंडो 10, इन सभी की मैंने प्लेस बना कर रखी हुई है। प्लस मैंने यहाँ पर ये देख सकते हो कि यहाँ पर क्या ऑपरेटिंग सिस्टम है, किस तरह से इंस्टॉलेशन करना है, ये प्लेलिस्ट आपको मिलेगी। ओके, तो इस प्लेलिस्ट के अंदर भी आपको अलग तरह की इंफॉर्मेशन ये इम्पोर्टेंट है आपके लिए। तो ये प्लेलिस्ट चेक कीजिए, सभी वीडियो पार्ट वाइज होती है, सभी वीडियो मेरी जो होती है वो इंफॉर्मेशन वाइज होती है। पेटीएम, मिंत्रा, याहू, ट्विटर क्या होती है, ट्विटर के कौन कौन सिक्योरिटी फीचर कौन कौन से है, फेसबुक क्या है, फेसबुक के अंदर कौन कौन से फीचर्स वगैरह होते हैं, यहाँ पर मैंने बताया यहाँ पर। तो यहाँ पर आपको देख सकते हो कि और भी बहुत सारे आपको बेसिक कंप्यूटर यूज़र पर क्लिक करना है, यहाँ पर बेसिक कंप्यूटर नॉलेज के ऊपर, क्योंकि ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। और जब तक आपको कोई कंप्यूटर की नॉलेज नहीं तो आप बेसिक पे ही स्टार्ट कीजिए। ओके, तो ये इम्पोर्टेंट है आपके लिए, तो ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। ओके, तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देख सकते हो कि कोई भी पिन हो, कोई भी वायर हो, उसको जेंडर में समझा जाता है। यहाँ पर एक्चुअली सीरियल पोर्ट की बात मैं नहीं कर रहा हूँ, कोई भी पोर्ट हो। तो मुझे ये पहले ही समझा देना चाहिए था, लेकिन अभी ये समझा रहा हूँ। जनरली सीरियल पोर्ट कनेक्टर आर जेंडर। ओके, तो सीरियल पोर्ट का जो कनेक्टर होते हैं वो अभी जेंडर के अंदर ही है। ओनली अलाउइंग कनेक्टर टू मेक विथ अ कनेक्टर ऑफ ऑपोजिट जेंडर। तो सिर्फ कनेक्टर को ही
ये बनाया गया है कि ऑपोजिट जेंडर को किस तरह से कनेक्ट किया जाए, जैसे कि उसके साथ डी सबमिटेड कनेक्टर होते हैं, तो द मेल कनेक्टर हैव प्रोट्रूडिंग पिंस। ओके, तो मेल कनेक्टर क्या होता है और डी सबमिटेड कनेक्टर क्या होता है मैं समझाऊंगा। ओके, एंड फीमेल कनेक्टर हैव करस्पॉन्डिंग राउंड द सॉकेट। ओके, तो फीमेल कनेक्टर होता है जो पोर्ट होता है वो किसी न किसी सॉकेट के साथ जुड़ा हुआ होता है, किसी न किसी सर्किट के साथ जुड़ा हुआ होता है। जैसे मदरबोर्ड है, एक तरह की सर्किट ही है हमारी, इसके साथ हमारा सीरियल पोर्ट कनेक्ट है, PS2 पोर्ट है, सॉकेट बहुत सारे अलग अलग टाइप के VGA पोर्ट है। ओके, तो ये मेल और फीमेल दो तरह की यहाँ पर जेंडर होते हैं। अदर टाइप ऑफ कनेक्टर कैन बी माउंट ऑन इक्विपमेंट और पैनल, या तो फिर कुछ ऐसे टैप होते हैं जो माउंट किए जाते हैं कुछ इक्विपमेंट के ऊपर, किसी डिवाइस के ऊपर ये कनेक्टर होते हैं यहाँ पर, और टर्मिनेट द केबल, या तो फिर केबल के ऊपर इसको लगाया जाता है यहाँ पर। ओके, तो केबल के ऊपर जो फीमेल कनेक्टर मेल कनेक्टर इसको कनेक्ट किया जाता है, किस तरह से होता है मैं आपको समझाता हूँ, ये जेंडर क्या होता है। मैं तो ये जो आपको दिख रहे हैं सामने, ये मदरबोर्ड के साथ अटैच है यहाँ पर, तो ये मदरबोर्ड के साथ अटैच है, प्लस इसके अंदर पिन्स है यहाँ पर। ओके, तो ये फीमेल है यहाँ पर, इसको फीमेल बोलते हैं, लेकिन जो इसके साथ पिन जाएगी उसको कहते हैं मेल कनेक्टर। तो कनेक्टर माउंट ऑन DTE आर लाइकली टू बी मेल। ओके, तो कनेक्टर जो है वो माउंट होता है मेल, मतलब DTE जो सिस्टम होती है वो माउंट होता है यहाँ पर मेल कनेक्टर के ऊपर, एंड दोस माउंटेन DC इज लाइकली फीमेल। ओके, तो ये DC जो होता है वो यहाँ पर कोई सर्किट के ऊपर मैंने जैसे कहा, तो विथ केबल कनेक्टर बीइंग द ऑपोजिट। ओके, तो ये केबल के ऑपोजिट आगे की तरफ ये होता है इसको, तो किस तरह से होता है, दिस इज फार फ्रॉम यूनिवर्सल। अब ये यूनिवर्सल क्या बोल रहा है यहाँ पर कि दिस इज फार, ये अपने सिस्टम से दूर होता है, क्योंकि हम जो कोई वायर कनेक्ट करते हो तो एक वायर सिग्नल को भेजने का काम करेगा, तो दूसरी तरफ आपने भी कनेक्शन कनेक्ट किया है किसी पिन के अंदर, तो जो भेज रहा है उसको कहते हैं यूनिवर्सल, और वो दूर होता है उसके सिस्टम के थ्रू। अगर आपने देखा होगा कि आप पंखे की मतलब फैन की स्विच ऑन करते हो, तो फैन ये हो सकता है कि आपके घर के अंदर या बाहर, लेकिन वो फैन की स्विच जो है वो आपके कंट्रोल कर रहे आपके फैन को। ओके, जैसे फैन को मतलब अपने जो हम पंखा चलाते हैं लाइट का, जैसे हम ऑन करते हो तो एक जगह से वो ऑन हुआ, लेकिन आपने ऑन किया तब जाके फैन ऑन हुआ, तो जहाँ पर जो करंट है जो लाइट है वो रिसीव हुआ है। ओके, कहाँ से रिसीव हुआ है, स्विच के थ्रू, तो स्विच से जरूर रिसीव हुआ है पंखे को। ओके, तब जाकर पंखा चलता है, लेकिन जैसे बीच से कनेक्शन कट कर देता हूँ तो मैं क्या फैन नहीं चला पाऊंगा। तो इन दिस circumstance एंड approximate gender connector on the cable or gender changer can be used to correct on mismatch। तो यहाँ पर इसको एक ऐसा सिस्टम बनाया गया सर्किट कि अप्रोक्सीमेटली जेंडर कनेक्टर होते हैं। जेंडर कनेक्टर मतलब इसका अलग अलग तरह के पार्ट, मतलब अलग तरह के इसका जो शेप है उसका आकार होता है वो अलग होता है। ऑन द केबल के अंदर भी हो सकता है आपकी कुछ डिवाइस के अंदर भी अलग हो सकता है, लेकिन आपको सीखना समझना है कि क्या है। तो जेंडर चेंजर कैन बी करेक्ट मिसमैच हो सकता है आपके अंदर। ओके, तो देख सकते हो कि ये मेल कनेक्टर है। ओके, ये मेल, इसको मेल कनेक्टर बोलते हैं, इसको बोलते हैं फीमेल कनेक्टर। अब क्यों, क्योंकि ये जो है इसके अंदर लगेगा। ओके, ये जो है पूरा पिन इसके अंदर चली जाएगी, तो ये जो है मेल कनेक्टर है, और ये फीमेल सॉकेट इसको कहते हैं, फीमेल कनेक्टर कहते हैं। तो जिस तरह से PS2 केबल है, मैंने समझाया था USB केबल है, आपके मोबाइल के ऊपर जो चार्जिंग की पिन जो होती है, ओके, तो इसको कहते हैं फीमेल कनेक्टर, लेकिन जो पिन अंदर जाएगी उसको कहते हैं मेल कनेक्टर USB चार्जर। ओके, मेल कनेक्टर, तो जो पिन उसके अंदर जाएगी
ओके। जो पिन उसके अंदर जो जो पिन हो या कोई भी पिन हो, आपकी यूएसबी पिन हो, PS2 पिन हो, VGA पिन हो, हर तरह का कोई भी हो, इसके अंदर दो कैटेगरी होती है। एक जहाँ पर फिक्स है, मतलब हमारे मोबाइल के अंदर जो पिन है चार्जिंग करने की वो फिक्स है, इसको हम हटा नहीं सकते हो। लेकिन दूसरी तरफ हमारे पास केबल है, वायर वाली पिन है, उसके अंदर ऊपर एक सॉकेट होता है। ओके ओके, यूएसबी का, वो इसके अंदर हम डालते हैं, मतलब इसके अंदर फिक्स करते हैं। ओके, वो पिन हमारे सॉकेट के साथ कनेक्ट होती है। तो जो पिन से हुई है वायर के थ्रू, वायर के साथ जुड़ी हुई है, उसको कहते हैं मेल, और जो पहले से फिक्स उसको तो कहते हैं फीमेल। ओके, तो यही सभी के अंदर होगा ही। हर पिन के अंदर VGA के पोर्ट हो या PS2, मैंने पिछली वीडियो में USB समझाया, तो USB जो फिक्स है, ओके, USB हमारे कंप्यूटर के अंदर फिक्स है, इसको फीमेल कनेक्टर बोलते हैं। और जो हमारे पास USB पिन है, पेन ड्राइव है, इसको कहते हैं मेल कनेक्टर। ओके, तो कुछ ऐसे कनेक्टर होते हैं जो डायरेक्टली आपके घर किसी वायर के साथ कनेक्ट होता है, हो कुछ डिवाइस के साथ कनेक्ट हो, तो ये जेंडर ही होते हैं यहाँ पर। ओके, तो मेल और फीमेल, ये दो तरह के जेंडर होते हैं हर पिन के अंदर, हर एक सिस्टम के अंदर। ओके, जिस तरह से हमारा कोई भी, हम जैसे कि लाइट या फिर लाइट चलाने के लिए हम, या फिर हमारा कोई भी एसी चलाते हैं, या फिर कोई एसी की स्विच होती है, जो प्लग होता है, पावर का जो प्लग होता है, ओके, जो बड़ा सा प्लग होता है लाइट का, हम बोर्ड के अंदर स्विच लाइट के बोर्ड के अंदर लगाते हैं, तो जो बोर्ड के अंदर फिक्स है, ओके, उसे कहते हैं फीमेल कनेक्टर। और जो हमारे हाथ में बड़ा सा 3 पिनों वाला वायर के साथ होगा, पावर का जो पिन होगा, उसे कहते हैं मेल कनेक्टर। ओके, तो ये दो पार्ट होते हैं। तो हर जगह पर ये कनेक्टर क्यों बनाए जाते हैं कि कनेक्टर के थ्रू ही हमारे सिग्नल हो, या फिर इससे काम इजी बन जाता है, फिक्स होता है, रिमूव कर सकते हो आप, निकाल सकते हो, कभी भी ज्वाइन कर सकते हो यहाँ पर। ओके, हालांकि ये धीरे धीरे बहुत ही पुराने हो जाते, तो इसके अंदर डैमेज तो होता है, बहुत पुराना हो जाता है। तो अभी तो ये बाद में बात करूंगा। लेकिन कनेक्टर का मतलब यहाँ पर होता है कि हो सकता है कि वो कनेक्टर आपके पिन के साथ पहले से फिक्स हो, आपके यहाँ पर जो केबल के साथ ऐसे कनेक्टर फिक्स होते हैं, वो पहले से ही कंपनी के थ्रू बनाए जाते हैं। उसकी कुछ अलग से पिन जो होती है, उसके वायर जो है कनेक्ट होते हैं यहाँ पर। ओके, तो मैंने आपको जेंडर के बारे में बता दिया। ओके, तो जेंडर क्या होता है, आपके दिमाग में फिक्स होना चाहिए कि जो पहले से ही फिक्स है किसी सर्किट के ऊपर, और उसके अंदर गैप है, ओके, गैप है, और जो जाएगा उसके अंदर, ओके, जो हम उसके अंदर फिक्स करके, जो ये पिन उसके अंदर चली जाएगी, तो जो चली जाएगी उसको कहते हैं मेल, और जो पिन को अंदर फिक्स कर रहा है यहाँ पर, उसे कहते हैं फीमेल कनेक्टर। ओके, तो नेक्स्ट वीडियो में आपको सिखाऊंगा, हम सीखेंगे कि कनेक्टर्स के बारे में। ओके, कौन से सिग्नल के अंदर किस तरह से सीरियल पोर्ट के अंदर होता है। अभी तो मैं आपको इतना ही समझाऊंगा। ओके, अब यहाँ से शुरू होगा और थोड़ा सा डीपली नॉलेज, क्योंकि सीरियल हर पोर्ट कहाँ कहाँ पर होता है, यहाँ पर कहाँ कहाँ यूज़ होता है, हर कैटेगरी इसमें क्या क्या यूज़ होता है। ओके, तो 1 बाय 1 मैं आपको सिखाऊंगा। तो तब तक के लिए सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को, लाइक कीजिए, क्लिक कीजिए मेरे चैनल की बेल आइकन पर, जिससे कि आपको नोटिफिकेशन मिले, आपको मैसेज मिले, आपके मोबाइल के ऊपर कोई भी वीडियो मिस ना कर दो। क्योंकि मेरी हर तरह की अलग अलग वीडियो है, मेरी प्लेलिस्ट भी बहुत सारी अलग अलग है। जो भी आपको कंप्यूटर हार्डवेयर सीखना है, कंप्यूटर नेटवर्क सीखना है, टेक्निकल टिप्स हो, इथिकल हैकिंग, लिनक्स के बारे में समझाया है, बहुत कुछ मैं आपको, तो आप 1 बाय 1 आप कंप्यूटर का बेसिक भी सीख सकते हो यहाँ पर। ओके, तो 1 बाय 1 मैं आपको सिखाऊंगा। तब तक थैंक्स फॉर वॉचिंग। हैव नाइस डे। नेक्स्ट टाइम आई विल शो यू इन connector, what is a connector and connector types of a system. So thank you, have a nice day. Next time I will show you in this my video. Okay, so मैं तब तक के लिए आपको कुछ नेक्स्ट ऑल लेवल पर इसको सीखने के बाद और हम दूसरे पोर्ट पढ़ेंगे 1 बाय 1। ओके, सो थैंक यू, हैव अ नाइस डे। जैसे कि यहाँ पर और भी एक जैसे कि विंडो 10 के लिए भी अलग मैंने प्लेलिस्ट बना रखी हुई है। तो विंडो 10 के अंदर भी आप अलग अलग तरह की इन्फॉर्मेशन, जैसे कि कि विंडोज 10 के अंदर भी, तो विंडो 10 की भी आपको जानकारी मिलेगी यहाँ पर, डिफरेंट टाइप की अलग तरह की विंडो 10 की यहाँ पर सीरीज है। ओके, तो हर विंडो 10 के अंदर कौन कौन सी सेटिंग्स होती है, किस तरह की सेटिंग्स होती है, विंडो 10 के अंदर कौन कौन सी फीचर्स होती है, ये भी
रखा हुआ है यहाँ पर। ओके, तो यहाँ पर आपकी विंडो 10 के अलावा कंट्रोल पैनल भी है। कंट्रोल पैनल के अंदर भी आपको जानकारी कंट्रोल पैनल क्या होता है। ओके, और आप जैसे कि कंप्यूटर हार्डवेयर का कोर्स आपको ये इम्पोर्टेंट है, ये अभी सीखिए। और कंप्यूटर नेटवर्क का भी कोर्स कंटिन्यू कर रहा हूँ यहाँ पर। ओके, तो जहाँ पर आपकी जिस फील्ड के अंदर आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए, साथ ही मैंने जीमेल किस तरह से बनाना, जीमेल क्या है, जीमेल पोर्ट फॉरवर्डिंग, जीमेल सिस्टम, जीमेल आईडी, जीमेल के अंदर क्लोनिंग किस तरह से करी जाती है, यहाँ पे जीमेल के अंदर किस तरह से हम लेबल क्रिएट करते हैं, यहाँ पर ये भी सिखाया मैंने यहाँ पर। ओके,